MP बाग आरा में स्थित लॉरेल पब्लिक स्कूल में धूमधाम से मनाया गया। सांस्कृतिक कार्यक्रमों ने मोहामन आरा लॉरेल पब्लिक स्कूल के प्रांगण में स्वतंत्रता दिवस का पावन पर्व अत्यंत हर्षोल्लास, गरिमा और देशभक्ति के वातावरण में संपन्न हुआ। कार्यक्रम का शुभारंभ विद्यालय प्रबंधन द्वारा ध्वजारोहण और राष्ट्रगान के साथ किया गया। तत्पश्चात भारत माता और स्वतंत्रता सेनानियों के चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। ध्वजारोहण के उपरांत विद्यालय के बच्चों द्वारा एक से बढ़कर एक देशभक्ति सांस्कृतिक प्रस्तुतियां दी गईं। छात्र छात्राओं ने देशभक्ति गीतों पर मनमोहक नृत्य, सामूहिक गान और नुक्कड़ नाटक प्रस्तुत कर उपस्थित जनसमूह को मंत्रमुग्ध कर दिया। छोटे छोटे बच्चों की वेशभूषा और उनकी प्रस्तुति ने लोगों का विशेष ध्यान आकर्षित किया। इस अवसर पर विद्यालय के प्राचार्य ने सभी विद्यार्थियों, शिक्षकों एवं अभिभावकों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी। उन्होंने अपने संबोधन में कहा, स्वतंत्रता हमें महान देशभक्तों के बलिदान से मिली है। आज के दिन हमें अपने राष्ट्र के प्रति कर्तव्यों को याद रखने और शिक्षा के माध्यम से देश सेवा का संकल्प लेने की आवश्यकता है। कार्यक्रम के समापन पर विभिन्न गतिविधियों और प्रतियोगिताओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले मेधावी छात्र छात्राओं को प्रशस्ति पत्र एवं पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। अंत में उपस्थित सभी बच्चों और अतिथियों के बीच मिठाई का वितरण किया गया और जय हिंद के नारों के साथ समारोह का समापन हुआ। इस अवसर पर विद्यालय के समस्त शिक्षक शिक्षिकाएं, कर्मचारी एवं बड़ी संख्या में अभिभावक व गणमान्य लोग मौजूद रहे। गाना होगा। अगर हम लोग इसको नहीं डाल सकते हैं तो फिर हम लोग स्वतंत्र नहीं मान सकते। इसके लिए बहुत सारा करना हुआ है। स्वतंत्रता बस केवल आजाद होने में नहीं है। स्वतंत्रता आजाद होने में नहीं है। स्वतंत्रता के लिए बहुत सारा हमारा जो कार्य है उसमें हम लोग कितना अपना मन लगाते हैं, कितना देश के प्रति उसमें लॉयल हैं, उदारता है हमारे अंदर, तब जाके हम स्वतंत्र हैं। अगर बच्चों आप लोग शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो आपको उदार रहना है। आपको यह चीज ध्यान में रखना है कि हमको अपने देश के लिए कुछ कर गुजरना है। ये नहीं कि बस ऐसे ही चल रहा है आगे। बहुत शहीदों के लिए संदेश है कि उनका जो कुर्बानी है, उन्होंने जो बलिदान दिया हमारे स्वतंत्रता को लेके, उनको आज हम लोग भविष्य में हम लोग सदैव तत्पर हैं ताकि हम लोग स्वतंत्रता को आगे भविष्य में अपने देश को अखंड बनाएं। एकजुटता हम लोग का सदैव तत्पर के लिए हम लोग सदैव तत्पर हैं। बच्चों को बढ़िया शिक्षा मिले, बच्चे ही इस देश के आगे के भविष्य हैं। इनके लिए हमारा सदैव हमारा यह मनसा रहता है कि हम लोग अच्छी शिक्षा दें ताकि हमारा देश है वो लगातार दिन पर दिन तरक्की करे, विश्व में एक अपना अलग स्थान बनाए। बच्चों को क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं आज के दिन? बच्चे लोग को हम लोग यही मतलब बोलना चाहेंगे कि बच्चे लोग अपने शिक्षा के लिए तो सदैव तत्पर रहें, अपने अभिभावक गण का बात माने, वो सदैव अपना जिम्मेवारी को समझें। अभी से अपने हमारे जो अनमोल जो स्वतंत्रता है उसको अपने दिलो दिमाग में उतारें और आगे चलकर कुछ बढ़िया करके अपने अभिभावक को, हमारे शिक्षक को, हमारे विद्यालय को, इस पूरे देश का नाम रोशन करें। विद्यालय परिवार की तरफ से क्या शुभकामना रहेगा? यही शुभकामना है कि हमारा देश जो है हमारा लगातार विकसित करे, विकास करे। बच्चे लोग का हमारा देश में काफ़ी योगदान है। यही हमारे देश के पिलर हैं, नींव हैं और यही हमारे आगे के भविष्य हैं। भविष्य हमने नहीं देखा है, लेकिन ये जो बच्चे आपको दिख रहे हैं यही हमारे देश के आगे के भविष्य हैं, ठीक है। और यही भारत को आगे बढ़ाएंगे। विद्यालय का नाम? विद्यालय का नाम लॉरेल पब्लिक स्कूल